हेलो दोस्त, मैं हूं भूपेंद्र और आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूं एक और ब्रांड न्यू वीडियो। आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग एप्पल के मैजिक कीबोर्ड की। जी हाँ दोस्तों, आज हमने फ्लिपकार्ट से रिसीव किया है एप्पल का मैजिक कीबोर्ड, जिसकी करेंगे आज अनबॉक्सिंग। तो चलिए देखते हैं कि बॉक्स में आपको क्या क्या देखने को मिलता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है मैजिक कीबोर्ड जो कि आता है एप्पल की तरफ से। इसकी MRP है 9,500 रुपये और इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही बेहतरीन डील जिसमें आप इसे बहुत ही कम प्राइस पर परचेज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलता है। जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं, सबसे ऊपर आपको दिखाई देगा एप्पल का मैजिक कीबोर्ड। जी हाँ दोस्तों, इसे हम रखते हैं साइड में और अब हम देखते हैं कि इसमें आपको बॉक्स में क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे ऊपर हमें देखने को मिलता है मैजिक कीबोर्ड। जी हाँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसे प्लास्टिक में रैप किया हुआ है और प्लास्टिक रैप को हटाने से पहले हम देखते हैं बॉक्स में कंटेंट क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले आपको देखने को मिलती है एक USB टू लाइटनिंग पोर्ट केबल, जिससे कि हम इसे चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको देखने को मिल जाती है क्विक स्टार्ट गाइड। कोई भी एप्पल स्टिकर इस बॉक्स में नहीं दिया गया है। इसे रखते हैं साइड में और अब हम करते हैं इसे प्लास्टिक को अनरैप। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का ये कीबोर्ड है। इसमें आपको यहाँ पर दिख जाती है लाइटनिंग पोर्ट से चार्ज करने का पोर्ट। इसके अलावा यहाँ पर आपको पावर ऑन ऑफ करने का स्विच दिया गया है। इसमें कोई भी LED इंडिकेटर नहीं दिया गया है, लेकिन एक कलर इंडिकेटर ज़रूर दिया गया है। इसे आप कीबोर्ड को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे बता चुका हूँ, यहाँ पर कीबोर्ड को चार्ज करने के लिए लाइटनिंग पोर्ट दिया गया है और यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए इसमें एक स्ट्रिप दी गई है, जिससे कि आप इजीली इसे मैकबुक, आईफोन, आईपैड किसी भी डिवाइस से इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा पीछे आपको एप्पल का लोगो दिया गया है और इसके साथ ही चारों कॉर्नर्स पर रबर ग्रिप दी गई है, जिससे आप ये डेस्क पर ये है बिल्कुल भी स्लाइड नहीं होगा। आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा टाइपिंग के अंदर। काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी का कीबोर्ड आपको दिया गया है। यहाँ पर आपको एक LED इंडिकेटर दिया गया है जो कैप्स लॉक ऑन और ऑफ पे ब्लिंक करता है। इसके अलावा ऊपर आपको F1 से F12 तक की कीज़ दी गई हैं। इनमें ही आपको क्विक एक्सेस दिया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि स्टार्टिंग में आपको ब्राइटनेस कंट्रोल दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आपकी विंडो को कंट्रोल करने के ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर मीडिया कंट्रोल, प्ले, पॉज, नेक्स्ट, बैकवर्ड। इसके अलावा यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोल कीज दी गई हैं और यहाँ पर आप कॉर्नर में इजेक्ट की दी गई है और यहाँ पर बड़ी सी एस्केप की दी गई है। और इसे आप इजीली एप्पल के किसी भी डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे आपके पास आईफोन हो या फिर आपके पास मैकबुक हो, आईपैड हो, किसी भी डिवाइस से इजीली इसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप लाइटनिंग पोर्ट से इसे लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं, मैकबुक से, तो भी यह है इजीली कनेक्ट हो जाएगा। आपको ब्लूटूथ ऑन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी लाइफ की। इसकी बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है। 9 to 10 वीक्स का इसका बैटरी बैकअप है और यह इजीली केवल 2 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि 2 घंटे में चार्ज में आपको लगभग 8 to 9 वीक्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। इसके अलावा इसमें चार्जिंग पोर्ट होने की सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें आपको अलग से कोई भी बैटरीज लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे ये डिस्चार्ज हो, इसे आप इजीली चार्ज कर सकते हैं। इसमें आपको सीजर स्विच मैकेनिज्म दिया गया है जो काफ़ी अच्छा है और कीज़ में आपको गैप भी काफ़ी एप्रोप्रिएट दिया गया है, जिससे कि आपको टाइपिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सीजर मैकेनिज्म की फील काफ़ी अच्छी है। जैसा कि मैं आपको साउंड सुना देता हूँ।
काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है, काफ़ी लाइट वेट है और काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है। आपकी डेस्क पर ये इजीली 13 इंच के मैकबुक के साथ भी इजीली फिट हो जाएगा। हमने ये ऑर्डर किया है सिल्वर कलर में और बिना अल्फा न्यूमेरिक वाला। इसमें 2 वर्जन आते हैं। इसमें एक वर्जन आता है अल्फा न्यूमेरिक वाला और एक आता है इसमें आपको बिना अल्फा न्यूमेरिकल वाला। अल्फा न्यूमेरिकल में इसकी लेंथ थोड़ी बढ़ जाती है, जिसमें कि आपको ये थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होता है यदि आप इसे कैरी करते हैं तो। और डेस्क पर भी वह थोड़ा सा स्पेस एक्स्ट्रा लेता है। हमें अल्फा न्यूमेरिक की कोई ज़रूरत नहीं थी। अल्फा न्यूमेरिकल कीबोर्ड जो इसका आता है उसकी प्राइस है लगभग 12,500 रुपये। आपको उसकी प्राइसिंग देनी पड़ेगी और इसकी प्राइसिंग जैसा कि बता चुका हूँ MRP है 9,500 रुपये। हमने इसे किया है फ्लिपकार्ट से ऑर्डर 2 दिन पहले और आज ये हमें रिसीव हो गया है। काफ़ी फास्ट और अच्छी डिलीवरी थी फ्लिपकार्ट की तरफ से, तो थैंक्स टू फ्लिपकार्ट। अब बात करते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट 2 सवालों के जवाब की। पहला सवाल आपका ये हो सकता है कि इसकी प्राइसिंग, मैंने इसे कितनी प्राइस में खरीदा। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी प्राइसिंग जब मैंने ऑर्डर किया था 8,900 रुपये थी। मैंने इसे ऑर्डर किया और एक दिन बाद मैंने दोबारा चेक किया तो इसकी प्राइसिंग थी 8,000 रुपये। तो मैंने उस ऑर्डर को कैंसिल किया और दोबारा ऑर्डर प्लेस किया। इसमें मुझे 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिला है, तो मुझे ये इफेक्टिवली 7,200 रुपये में मिला है। यदि आप भी इसे परचेज करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जरूर जाकर चेकआउट करें कि आज इसकी प्राइसिंग क्या है। आप यदि ऑर्डर करते हैं और इसकी प्राइसिंग कम रहती है, यानी कि यदि आप मुझसे भी चीपर रेट में इसे खरीद पाते हैं, तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपने इसे मुझसे चीप रेट में परचेज़ किया है। तो काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग गैजेट है, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है और आपको टाइपिंग में काफ़ी मदद होगी। यदि आप ब्लॉगिंग करते हैं या कुछ भी कंटेंट राइटिंग करते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसके अलावा आज के इस वीडियो में जो आपका मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन हो सकता है वह है कि क्या इसे 2021 में परचेज करना चाहिए और इस प्राइस रेंज में। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि यह बहुत ही प्राइसी है। जी हाँ, मैं मानता हूँ कि इसकी प्राइस काफ़ी हाई एंड पे है। इसके कंपैरिजन में आपको लॉजिटेक के कीबोर्ड्स 3,000 रुपये के आसपास में इजीली अवेलेबल हो जाएंगे, लेकिन ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है और यदि आपके पास एप्पल के प्रोडक्ट्स हैं तो आपको ये परचेज ज़रूर करना चाहिए। टाइपिंग की फील वगैरह काफ़ी अच्छी मिलती है इस कीबोर्ड में। और जी हाँ, 2021 में आपको ये परचेज़, यदि आप एप्पल का कीबोर्ड लेने जा रहे हैं तो ये परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें 2 ऑप्शंस मैं बता चुका हूँ कि न्यूमेरिकल वाला भी आता है। तो यदि आपकी न्यूमेरिकल वाली प्रेफरेंस रहती है और आपको उसकी आदत है तो वह उसे आप परचेज़ कर सकते हैं। दोनों ही कीबोर्ड काफ़ी अच्छे हैं। मुझे कॉम्पैक्ट साइज़ का चाहिए था, इसीलिए मैंने इसे ऑर्डर किया। 2021 में काफ़ी अच्छी चॉइस है और यदि आपको ये 7,000 रुपये से कम कीमत में मिल जाता है तो ये काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। तो यदि आप इसे परचेज करना चाहते हैं और अमेजोन पर प्राइम डेज की सेल स्टार्ट होने वाली है 26 से 27 जुलाई को, तो उस दौरान भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जरूर जाकर सेल के टाइम पे चेकआउट करें कि इसकी प्राइसिंग क्या रहती है। इसके अलावा अमेजोन प्राइम डेज में सेल में जो भी ऑफर्स और डील्स, बेस्ट डील्स और ऑफर्स मिलने वाले हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट के हों या फिर मोबाइल एक्सेसरीज, मोबाइल्स या फिर AC, फ्रिज, किसी भी डिपार्टमेंट में बेस्ट डील्स आपको हमारे वीडियो चैनल पर, हमारे इस चैनल पर देखने को मिलेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे ही कोई बेस्ट डील हमारे द्वारा अपलोड की जाती है आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और उसे मिस ना करें। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बेस्ट डील अमेजोन के द्वारा रिलीज़ की जाती है और वो कुछ ही समय में आउट ऑफ स्टॉक हो जाती है या फिर उसकी प्राइस वापस इंक्रीज कर दी जाती है। जैसा कि इस कीबोर्ड के साथ हुआ कि मैंने पहले इसे 8,900 में ऑर्डर किया और बाद में ये 8,000 में मुझे मिल गया और इफेक्टिवली डिस्काउंट के बाद मुझे केवल 7,000 रुपये के आसपास ये मेरे को मिला। इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। और आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी जरूर करें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो में हमने आपको दिखाई अनबॉक्सिंग एप्पल की मैजिक कीबोर्ड। तो जल्द ही मिलेंगे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।